Hello everyone, welcome back to my class, and our today's topic is chapter 5, lines and angles. So let's move forward with today's topic. First of all, ace your school exams with An Academy. This is about the An Academy Plus and Iconic subscription, which has a lot of benefits and very less cost, and you can also get flat 10% off if you use the code SPGSS10. ये कोड याद कर लो and you can get flat 10% discount. ठीक है, उसी टाइम पैसे कम हो जाएंगे and I'll tell you more about the subscription towards the end of the video. So welcome to my class everyone. I am Guleen Singh, your maths educator. I have 2+ years of teaching experience through online and offline modes. Also, I am a UGC NET qualified instructor. Okay. Moving forward, let's begin. फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं लाइन्स एंड एंगल्स में रिलेटेड एंगल्स की. सो रिलेटेड एंगल्स आर कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स, सप्लीमेंट्री एंगल्स, एडजसेंट एंगल्स, लीनियर पेयर एंड वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स. तो रिलेटेड एंगल्स की बात करें मीन्स दोज हैव अ रिलेशन विद ईच अदर हुज वैल्यू इज डिपेंडेंट अपॉन द अदर एंगल. Right, this is what we are going to talk about, and before that everybody knows what's an angle, right? Where two line segments or lines or rays meet is known as a angle. तो इस तरह से these are two rays and इनके बीच की जो जगह है उसको हम angle कहते हैं, right? Similarly, if two lines are intersecting, then also certain angles are formed. Angles क्या होते हैं? Common vertex होती है, right? So if we have a common vertex and two नॉन कॉमन आर्म्स, तो इस तरह से यहाँ पे भी फोर एंगल्स फॉर्म हो रहे हैं. सो वी हैव डन दिस इन आवर अर्लियर क्लासेस. नाउ वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट पेयर्स ऑफ एंगल्स. मूविंग फॉरवर्ड, फर्स्ट वन इज कॉम्प्लीमेंट्री एंगल. सो व्हाट आर कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स? When the sum of the measure of two angles is equal to 90 degree, they are known as complementary angles. For example, यहाँ पे क्या given है? 60 and 30. ठीक है, 60 plus 30 करोगे तो answer कितना आएगा? 90 degree. So अगर दोनों angles को add करके मेरा answer जो है 90 degree आ रहा है, means they are complementary angles. So we have any two angles say x and y, and if x plus y is equal to 90 degree, then we can say that x and y are complementary, right? क्लियर? एंड इसको हम फाइंड आउट कैसे करेंगे? फॉर एग्जाम्पल, इफ आई से दैट वॉट इज द कॉम्प्लीमेंट्री एंगल ऑफ लेट्स से 63 का कॉम्प्लीमेंट्री एंगल कैसे क्या होगा? सो हाउ आर यू गोइंग टू फाइंड इट आउट? आई नो दैट एक इसका जो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है, इट्स सच एंगल कि 63 में अगर मैं x ऐड करती हूँ, ठीक है, दी अदर एंगल, देन माई आंसर शुड बी इक्वल टू 90 डिग्री. तो x की वैल्यू कैसे आएगी? 90 में से मुझे 63 माइनस करना पड़ेगा. 90 माइनस 63 विच इज गोइंग टू गिव मी 27. Right, so therefore the complement of 63 is 27 degree and the complement of 27 degree is 63 degree. So इस तरह बहुत सारे examples ले सकते हैं. For example, 45 degree plus 45 degree is 90 degree, right? Then we have 50 degree plus 40 degree is 90 degree. इस तरह से you can take n number of examples, right? Moving forward, okay, find an angle which is a complement of itself. मतलब खुद का ही complementary angle है. So I just gave you an example. Think about it for a moment. क्या वो 90 degree है? ठीक है, 45, 60 और 30 degree. Well, the right answer is the B option. That is 45 degree. खुद का कॉम्प्लीमेंट मतलब 45 में ऐसा क्या ऐड करूं कि जो मेरा आंसर है वो 90 डिग्री आए. तो ऑब्वियसली एक्स की वैल्यू कितनी होगी? 90 माइनस 45 विच इज अगेन इक्वल टू 45 डिग्रीज. सो वी नो दैट 45 प्लस 45 इज 90 एंड 45 डिग्री एक ऐसा एंगल है जो खुद का ही कॉम्प्लीमेंट है. इट कैन नॉट बी 90 क्योंकि 90 प्लस 90 180 हो जाता है. सो दैट इज नॉट द केस. 60 प्लस 60 इज 120 एंड 30 प्लस 30 इज 60. सो द राइट आंसर इज योर बी ऑप्शन. Excuse me, hope you got it right. Let's move forward and do the next topic. Okay, find the angles if angles are complementary and the smaller one is one half of the larger. तो इसमें मेरे पास angles नहीं given, बस मुझे इतना given है कि दो angles हैं, दोनों कॉम्प्लीमेंट्री है, मतलब दोनों का सम जो है वो 90 डिग्री है, राइट? एंड द स्मॉलर वन इज हाफ ऑफ द लार्जर. सो लेट्स अज्यूम लेट द लार्जर एंगल बी x, right? So smaller angle क्या होगा? What will be the smaller angle? It is one half of the larger angle, मतलब x का half, that is x by 2, right? अब दोनों complementary हैं, तो x plus x by 2 का जो sum है, that will be equal to 90 degree. So let's take the LCM and solve. ये हो जाएगा 2x plus x upon 2 is equal to 90.
सो ये टू यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा एंड दिस बिकम्स, ओके सॉरी, दिस इज 2x + x, सो दिस बिकम्स 3x इज इक्वल टू 180. तो x की वैल्यू कितनी होगी, 180 डिवाइडेड बाय 3, 3 6 18 एंड 60. तो जो लार्जर एंगल है दैट इज इक्वल टू 60 डिग्री, और जो स्मॉलर एंगल है दैट इज 60 का हाफ, लार्जर का हाफ विच इज इक्वल टू 30 डिग्री. एंड जब आप इन दोनों को ऐड करोगे यू आर गोइंग टू गेट 90 एज एन आंसर. देयर फोर दीज आर कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स एंड जो छोटा एंगल है दैट इज हाफ ऑफ द लार्जर एंगल. राइट, सो दिस इज हाउ यू आर गोइंग टू सॉल्व इट. सिंपल इक्वेशंस हम सब ने पढ़ी हुई है थोड़ी थोड़ी, सो वी विल बी एबल टू सॉल्व आर इक्वेशन एंड फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ एक्स. क्लियर, ओके, मूविंग फॉरवर्ड. ओके, अब हमने पढ़ा था कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स के बारे में. अब इससे थोड़ा सा डिफरेंट है हमारे सप्लीमेंट्री एंगल्स. ठीक है, वो सी से शुरू होता था तो हमेशा याद रखना सी पहले आता है तो वो छोटा नंबर है, 90 होना चाहिए उसका आंसर. अब सप्लीमेंट्री है, एस बाद में आता है तो बड़ा होना चाहिए सम. व्हेन द सम ऑफ द मेजर ऑफ टू एंगल्स इज इक्वल टू 180 डिग्री दे आर नोन एज सप्लीमेंट्री एंगल्स. ठीक है, सो फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ पे 120 है तो ये वाला एंगल क्या होना चाहिए फॉर बोथ ऑफ देम टू बी सप्लीमेंट्री. तो 120 में ऐसा क्या ऐड करूं कि मेरा आंसर जो है वो 180 डिग्री आना चाहिए. तो x की वैल्यू कितनी होगी, 180 माइनस 120 एंड योर आंसर इज इक्वल टू 60 डिग्री. सो यू कैन सी दैट 120 में जब आप 60 ऐड करोगे तो आंसर 180 ही आएगा. सिमिलरली ओके वी कैन टेक अदर एग्जाम्पल्स ऑल्सो, जैसे 180. ठीक है, 180 इज अ सप्लीमेंट्री एंगल. 100 डिग्री प्लस 80 डिग्री इज गोइंग टू गिव मी 180. देन 45 प्लस 135 इज 80, 180 डिग्री. ठीक है, कैसे फाइंड आउट किया, अगर मेरे को गिवन है 45 इज एन एंगल, इसका सप्लीमेंट निकालो. तो सिंपली मुझे क्या करना है, 180 में से 45 माइनस करना है एंड जो बचा दैट इज द सप्लीमेंट ऑफ 45. राइट, सिमिलरली ओके व्हाट इज द सप्लीमेंट ऑफ 75 डिग्री. ठीक है, 75 में ऐसा क्या ऐड करूं कि आंसर 180 आएगा. तो x की वैल्यू कितनी है, 180 माइनस 75 विच इज इक्वल टू 105 डिग्री. सो आई वुड एडवाइज यू टू ब्रिंग योर नोटबुक्स एंड पेन्स एंड जो भी क्वेश्चंस हम सॉल्व कर रहे हैं साथ साथ सॉल्व करो, सो दैट बाद में आपको दोबारा प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी. ठीक है, ये कॉन्सेप्ट्स वन टाइम में इट विल बी क्लियर टू यू पीपल. ओके, मूविंग फॉरवर्ड. If two supplementary angles are in the ratio 11:9, then find the angles. ठीक है, अब इनकी रेशियो गिवन है. सो लेट्स अज्यूम लेट द एंगल्स बी 11x एंड 9x. ठीक है, अब देखो इसका मतलब क्या है, रेशियो 11:9 है. ठीक है, इसका मतलब लोएस्ट फॉर्म में ये 11:9 आ रहे हैं, लेकिन इसमें कोई भी कॉमन फैक्टर x हो सकता है जो दोनों के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है एंड कैन टेक एनी वैल्यू. ठीक है, सो इस x को जब मैंने कैंसिल आउट किया तो मेरा रेशियो 11:9 बन जाता है. राइट, बट आई नीड टू फाइंड आउट द नंबर, द एक्चुअल मेजर ऑफ द एंगल्स. तो मैंने कॉमन फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई करके लिख लिया, लेट द एंगल्स बी 11x एंड 9x. अब सप्लीमेंट्री है तो मुझे पता है 11x प्लस 9x जो है इसका सम होने वाला है 180 डिग्री. सो लेट्स ऐड देम, 11x प्लस 9x इज इक्वल टू 20x इज इक्वल टू 180. तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 180 डिवाइडेड बाय 20. सो दिस गेट्स कैंसल्ड आउट एंड 2 9s are 18. तो दोनों एंगल्स क्या होंगे, एक अगर 11x था तो मैं 11 × 9 कर दूंगी एंड सेकेंड वन वॉज 9x, दैट इज 9 × 9. सो दिस इज इक्वल टू 99 डिग्री एंड 9 9s are 81, सो 81 डिग्री. ठीक है, क्लियर टू एवरीवन. और उसका कॉमन फैक्टर क्या था, 9. अब दोनों को जब मैं लोएस्ट फॉर्म में लेके आऊंगी 99/81 करूंगी, सो 9 9s are 81, 9 11s are 99. तो जो मेरा रेशियो है वो 11:9 ही आ रहा है. Right, so this is how we are going to find out the supplementary angles in this question. So do practice it yourself once, ताकि आपके concepts जो हैं वो अच्छे से clear हो जाए. And if you get such type of a question in your examination, you will be able to do it. Clear? Okay. Identify which of the following pairs of angles are complementary and which are supplementary. तो कैसे find out करेंगे, when we are going to
ऐड देम एंड सी कि उनका सम कितना आ रहा है. और ये तो मैंने जस्ट अभी एग्जाम्पल लिया था, 75 प्लस 105 इज गोइंग टू गिव यू 180 डिग्री ओनली. तो ये क्या है, दीज आर सप्लीमेंट्री एंगल्स. देन वी हैव 43 एंड 57, सो ये हो गया 10, 55 इज 10, सो दिस इज 100 डिग्री. सो 100 डिग्री नीदर कॉम्प्लीमेंट्री नीदर सप्लीमेंट्री. तो इनका जो आंसर है दैट इज नॉट इक्वल टू 90 डिग्री और 180 डिग्री. सो नेक्स्ट वी हैव 112 एंड 68, इनको ऐड करके देखते हैं, 8, 9, 10, 6, 7, 8, सो दिस इज 180 डिग्री. तो ये जो पेयर है दिस इज ऑल्सो अ पेयर ऑफ सप्लीमेंट्री एंगल्स, राइट. सो हाउ टू फाइंड आउट, जस्ट बाय एडिंग द एंगल्स एंड सीइंग कि उनका सम अगर 90 डिग्री है तो कॉम्प्लीमेंट्री है, 180 डिग्री है तो सप्लीमेंट्री है. ओके, लेट्स मूव ऑन टूवर्ड्स द नेक्स्ट पेयर ऑफ आर रिलेटेड एंगल्स दैट आर एडजेसेंट एंगल्स. ओके, अब एडजेसेंट एंगल्स क्या होते हैं ध्यान से सुनना, ठीक है. इट्स अ वेरी इजी कॉन्सेप्ट बट समटाइम्स द किड्स गेट कन्फ्यूज्ड. टू एंगल्स आर सेट टू बी एडजेसेंट इफ दे हैव अ कॉमन वर्टेक्स. अब वर्टेक्स क्या होता है, दैट इज द एंडिंग पॉइंट ऑफ टू, एंडिंग और स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ टू एंगल्स, राइट. एंड दे हैव अ कॉमन आर्म. सो इस तरह से दो एंगल्स हैं, दिस वन एंड दिस वन, दोनों का एक कॉमन वर्टेक्स है, मतलब एंडिंग पॉइंट सेम है, एक कॉमन आर्म है बीच में. ये जो है दिस इज अ कॉमन आर्म एंड द नॉन कॉमन आर्म्स आर ऑन द ईदर साइड ऑफ द ट्रांसवर्सल, नॉट सेम, ऑन द ऑपोजिट साइड, सॉरी फॉर द मिस्टेक, ऑन द ऑपोजिट साइड ऑफ द ट्रांसवर्सल, ठीक है. तो ये इस तरफ है नॉन कॉमन आर्म एंड दिस इज ऑन दिस साइड. सो जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल वी हैव टेकन अ क्लॉक. अब क्लॉक में क्या है, तीनों जो हमारे हैंड्स हैं दे हैव वन मीटिंग पॉइंट, राइट. एंड यहाँ पे देख लेते हैं, ये जो आर हैंड है, दिस लेट अस से कि ये जो है दिस इज द कॉमन आर्म, ठीक है. मिनट हैंड एंड सेकेंड हैंड आर द नॉन कॉमन आर्म्स. एंड यहाँ पे आप देख सकते हो दो एंगल्स फॉर्म हो रहे हैं एंड इन दोनों को हम क्या बोलते हैं, एडजेसेंट एंगल्स, ठीक है. जो साथ साथ में होते हैं, साइड बाय साइड होते हैं, दे आर एडजेसेंट एंगल्स. जस्ट रिमेंबर दिस. नाउ व्हाट इज अ लीनियर पेयर. अब लीनियर पेयर क्या होता है, दीज आर अ टाइप ऑफ एडजेसेंट एंगल्स. ये टाइप ऑफ एडजेसेंट एंगल्स हैं हूज नॉन कॉमन साइड्स फॉर्म ऑपोजिट रेज. द टू एंगल्स एड अप टू गिव 180 डिग्री. तो यहाँ पे आपको एक डायग्राम दिख रहा होगा, ठीक है. ये जो है ये कॉमन वर्टेक्स है, ये जो नॉन कॉमन आर्म्स है, ठीक है, जैसे ओ सी एंड ओ ए आर नॉन कॉमन आर्म्स, ठीक है. एंड जो ओ बी है वो क्या है, मेरी कॉमन आर्म है, राइट. तो ये जो डेफिनेशन है, दीज आर फुलफिलिंग द डेफिनेशन ऑफ एन एडजेसेंट एंगल, ऑफ अ पेयर ऑफ एडजेसेंट एंगल्स, ठीक है. बट फॉर्म ऑपोजिट रेज क्या है, मतलब एकदम ऑपोजिट चलेंगी, ठीक है. तो दैट मीन्स दे विल बी ऑन अ स्ट्रेट लाइन. और हम सबको पता है कि ये जो पूरा अगर मेरा एंगल 360 डिग्री होता है, तो सिर्फ अगर स्ट्रेट लाइन पे मैं हाफ एंगल की बात करती हूँ, दिस इज इक्वल टू 180 डिग्री, क्योंकि 180 प्लस 180 इज 360. सो एंगल 1 प्लस एंगल 2 विल बी इक्वल टू व्हाट, इट विल बी इक्वल टू 180 डिग्री. या फिर आप ये भी कह सकते हो एंगल 1 एंड एंगल 2 आर सप्लीमेंट्री एंगल्स, राइट. सो सप्लीमेंट्री एंगल्स कैन बी एनी टू एंगल्स गिवन एट रैंडम जिनका सम होगा 180. बट लीनियर पेयर की क्या कंडीशन है, वो एक स्ट्रेट लाइन पे लाई करेंगे, ठीक है, और उनकी एक कॉमन आर्म होगी, ठीक है, लाइक दिस. सो ये 27 डिग्री हो सकता है, ये 63 डिग्री, सॉरी वी वर लुकिंग एट कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स, ठीक है. सो अगर एक 27 डिग्री है, देन द अदर एंगल शुड बी इक्वल टू 153 डिग्री, राइट. ताकि क्या है, ये इन दोनों को ऐड करके जो मेरा सम है, दैट कम्स आउट टू बी 180 डिग्री. सो दीज कैन बी एनी टू एंगल्स. जैसे ये 100 डिग्री हो गया, ये 80 डिग्री हो गया, राइट. एंड नाउ यू कैन से, ऑलवेज रिमेंबर दैट लीनियर पेयर, ऑल द लीनियर पेयर्स आर अ टाइप ऑफ एडजेसेंट एंगल्स, बट ऑल द एडजेसेंट एंगल्स आर नॉट लीनियर पेयर. क्योंकि एडजेसेंट एंगल तो कुछ भी हो सकता है, एडजेसेंट एंगल तो इस तरह भी हो सकता है. क्या ये लीनियर पेयर फॉर्म कर रहे हैं? नो, बिकॉज दे आर नॉट ऑन अ स्ट्रेट लाइन, राइट. सो ऑल एडजेसेंट एंगल्स आर नॉट लीनियर पेयर्स, बट ऑल द लीनियर पेयर्स आर एडजेसेंट एंगल्स, ठीक है. बी वेरी क्लियर विद दिस. तो अब तक हमने किया कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, सप्लीमेंट्री एंगल, एडजेसेंट एंगल्स एंड लीनियर पेयर. सो दिस वॉज अंडर योर टॉपिक ऑफ रिलेटेड एंगल्स. एक लास्ट टाइप ऑफ एंगल्स हमें करने हैं, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स. ओके, सॉरी. सो व्हाट आर दीज. अब जब भी दो लाइंस या लाइन सेगमेंट्स इंटरसेक्ट करती हैं लाइक दिस, फोर टाइप्स ऑफ एंगल्स आर फॉर्म्ड, ठीक है. चार तरह के एंगल बनते हैं, एंगल 1,
टू थ्री एंड फोर. तो इसमें जो ऑपोजिट एंगल्स होते हैं दैट इज एंगल वन एंड एंगल थ्री विल बी इक्वल टू ईच अदर. सो ये इनकी प्रॉपर्टी होती है, ऑलवेज एंगल वन विल बी इक्वल टू एंगल थ्री. एंड ऑन दिस साइड वी हैव एंगल टू एंड एंगल फोर. सो एंगल टू विल बी इक्वल टू एंगल फोर. तो ये प्रॉपर्टी हमेशा याद रखना जब आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे इस तरह से या फिर इस तरह से या एनी वे व्हेन टू लाइंस आर इंटरसेक्टिंग द ऑपोजिट एंगल्स विल बी इक्वल टू ईच अदर. ठीक है, क्लियर. सीधी सी बात तो ऑब्वियसली इक्वल होंगे, बाकी आप प्रोट्रैक्टर वगैरह से भी मेजर करके देख सकते हो. ओके, फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स इन द फॉलोइंग. तो आपको यहाँ पे दिख रहा है कि ये जो ए बी है, ए ओ बी इज अ स्ट्रेट लाइन एंड ये थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है. नाउ आई नो कि जो एक स्ट्रेट लाइन है उसका जो सम होता है उसके ऊपर जितने मर्जी एंगल्स हों उनका सम जो होगा दैट विल बी इक्वल टू 180 डिग्री ओनली. ठीक है, क्योंकि हाफ एंगल क्या होता है 180 डिग्री का होता है. सो आई विल एड ऑल दीज एंगल्स. ठीक है, एंगल ए ओ डी प्लस एंगल डी ओ सी प्लस एंगल सी ओ बी, इनका जो सम है इट विल बी इक्वल टू 180 डिग्री. सो लेट्स राइट डाउन एंगल. सो एक्स माइनस 10 प्लस 4x माइनस 25 प्लस x प्लस 5. ठीक है, तीनों एंगल्स को ऐड करते हैं. लेट्स सी x 4x प्लस x के कितना हो गया 6x. देन वी हैव माइनस 10 माइनस 25 प्लस 5. सो दिस इज इक्वल टू माइनस 30, राइट. 35 एंड प्लस 5 इज माइनस 30 इज इक्वल टू 180 डिग्री. सो 6x की वैल्यू कितनी हो गई 180. ये यहाँ पे माइनस हो रहा है तो उधर जाके प्लस हो जाएगा. सो दिस इज 8 9 10 11 210 डिग्री. तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी 210 डिवाइडेड बाय 6, राइट. सो द आंसर शुड बी इक्वल टू 35. 6 3 इज 18 19 21. ठीक है, 35 डिग्री इज द वैल्यू ऑफ x. क्लियर. तो अब हमने कौन सी प्रॉपर्टी यूज की है कि एक स्ट्रेट लाइन पे जितने भी एंगल्स हैं उनका सम 180 होना चाहिए. जब लीनियर पेयर की बात कर रहे हैं तो यूजली टू एंगल्स की बात कर रहे हैं, बट जो लीनियर पेयर की प्रॉपर्टी है दैट ऑन अ स्ट्रेट लाइन द सम विल ऑलवेज बी इक्वल टू 180 दैट कैन बी अप्लाइड टू टू और मोर एंगल्स ऑल्सो. सो तीनों एंगल्स को ऐड किया एंड सम शुड बी इक्वल टू 180. एक इक्वेशन फॉर्म हो जाएगी. इक्वेशन सॉल्व करना आप लोगों को आता है, नहीं तो सिंपल इक्वेशन की वीडियोज देख सकते हो आप हमारी. And your answer will be equal to 35 in this case. Okay, clear to everyone? Let's move forward. Okay, find the values of x, y and z in the following. ठीक है, तो अब इसमें भी हमने जो अभी अभी प्रॉपर्टीज सीखी हैं, we will be applying those properties. तो सबसे पहले आप देख सकते हो इस तरह से दो लाइंस इंटरसेक्ट हो रही हैं. राइट, यहाँ पे अगर ये 40 डिग्री है एंड यहाँ पे ये एंगल z गिवन है, राइट. सो आई नो दैट दीज आर वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स. एंगल z विल बी इक्वल टू 40 डिग्री एंड यू विल ऑलवेज राइट द रीजन इन द एग्जाम बिकॉज दीज आर वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स, राइट. चलो इसकी वैल्यू मुझे पता लग गई 40 डिग्री है. देन ये एक स्ट्रेट लाइन है, दिस इज अ स्ट्रेट लाइन, राइट. एंड यहाँ पे अगर z था तो यहाँ पे मेरे पास क्या है एंगल y. तो एक स्ट्रेट लाइन पे एंगल z प्लस एंगल y फॉर्म अ लीनियर पेयर. तो इनका जो सम है वो 180 डिग्री होना चाहिए. z की वैल्यू अगर 40 है तो एंगल y की वैल्यू कितनी होगी 180 माइनस 40 विच इज इक्वल टू 140 डिग्री. तो y की वैल्यू कितनी है 140 डिग्री. नाउ अगर अब हम ऊपर आते हैं, दिस इज 40, दिस इज x एंड दिस इज 25. तो ये जो अबव वाले एंगल है मेरे, इनका जो सम है ये भी 180 डिग्री होना चाहिए. दिस इज x एंड दिस इज गिवन टू मी एज 25. सो आई नो दैट 40 प्लस x प्लस 25 इज इक्वल टू 180 डिग्री, राइट. सो 40 50 65. सो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी 180 माइनस 65, राइट, विच इज इक्वल टू 115, राइट. तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ओके 180 माइनस 65. सो x की वैल्यू कितनी है 115 डिग्री. तो x की वैल्यूज आ गई है 115, z की वैल्यू है 40 डिग्री एंड y की वैल्यू है 140 डिग्री. यू कैन यूज अदर मेथड्स ऑल्सो इफ यू कैन सी एनी ऑफ देम. जैसे अगर हम वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स की बात करें, नहीं और हाँ ठीक है, अभी जैसे ये दोनों लाइंस इस तरह से इंटरसेक्ट हो रही थी, राइट. तो ये जो एंगल y है और x प्लस 25 है, दीज बिकम वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स. तो अगर y की वैल्यू 140 निकाल लिए, सो यू कैन ऑल्सो डू दैट 140 माइनस 25 इज गोइंग टू गिव यू 115 ओनली.
राइट? ओके, लेट्स मूव फॉरवर्ड. अब हम करेंगे इस चैप्टर का नेक्स्ट पार्ट और द नेक्स्ट कंसेप्ट, दैट इज द कंसेप्ट ऑफ पैरेलल लाइंस एंड ट्रांसवर्सल. ठीक है, सो डू प्रैक्टिस एज मेनी क्वेश्चंस एज यू कैन ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स, ऑफ सप्लीमेंट्री एंगल्स एंड लीनियर पेयर. राइट, एंड लेट्स मूव फॉरवर्ड. सो वॉट इज अ ट्रांसवर्सल? अ लाइन दैट पासिस थ्रू टू लाइन्स एट टू डिस्टिंक्ट पॉइंट्स इज नोन एज अ ट्रांसवर्सल. जैसे कि आप देख सकते हो दो लाइन्स है यहाँ पे L1 एंड L2, एंड उनको कट कर रही है एक सिंगल लाइन, उस लाइन को मैं बोलूँगी ट्रांसवर्सल. ठीक है, पासिस थ्रू टू लाइन्स एट टू डिस्टिंक्ट पॉइंट्स. टू डिस्टिंक्ट मतलब डिफरेंट पॉइंट्स, एक यहाँ पे पास कर रही है एंड एक यहाँ पे कट कर रही है. दिस इज अ सिंगल लाइन दैट इज पासिंग थ्रू टू डिफरेंट लाइन्स, तो इसको हम कहते हैं ट्रांसवर्सल. तो जब ये कट करती है तो मेरे पास कुछ एंगल्स फॉर्म हो रहे हैं. ठीक है, इस तरह से हाउ मेनी एंगल्स आर बीइंग फॉर्म? फोर एंगल्स ऊपर एंड फोर एंगल्स नीचे फॉर्म हो रहे हैं, सो टोटल ऑफ एट एंगल्स आर फॉर्म. राइट, अब हम इसको कंबाइन कर लेंगे, ट्रांसवर्सल को कंबाइन करेंगे पैरेलल लाइंस के साथ, एंड तब हम देखेंगे कि ये जो एट एंगल्स हैं इनके बीच का रिलेशनशिप क्या है व्हेन अ ट्रांसवर्सल पासिस थ्रू पैरेलल लाइंस. ओके, ये नॉर्मल किसी भी लाइन के थ्रू पास आउट कर रहा है. नाउ लेट्स सी व्हाट आर पैरेलल लाइंस. तो पैरेलल लाइंस क्या होते हैं? दीज आर द लाइंस इन जिनके बीच का डिफरेंस ऑलवेज रिमेन्स द सेम. ठीक है, द डिस्टेंस बिटवीन देम रिमेन्स द सेम. कूल, जैसे कि आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हो ये जो दो ब्लू लाइन्स है, इफ आई नेम देम L1 एंड L2, इनके बीच का डिफरेंस जो है ग्राफ पे वो हमेशा जो है सेम रहेगा. ठीक है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ठीक है, राइट, दिस इज 4, 5, 6, 7. तो ये कितना है, आप मान लीजिए 7 यूनिट्स का डिस्टेंस है, एंड 7 यूनिट्स का डिस्टेंस जो है वो रहेगा हमेशा 7 यूनिट्स का रहेगा. अब अगर इनके बीच का डिस्टेंस हमेशा सेम रह रहा है, दैट मीन्स दे विल नेवर इंटरसेक्ट. तो इसकी इम्प्लीकेशन क्या होती है? दे नेवर इंटरसेक्ट. तो अगर कोई आपसे पूछेगा व्हाट आर पैरेलल लाइंस, यू आर सेइंग दीज आर टू लाइंस व्हिच द डिस्टेंस बिटवीन देम रिमेन्स द सेम एंड दे नेवर इंटरसेक्ट एट एनी पॉइंट. ठीक है, ये इस तरह चलती जाएंगी, राइट, एंड आगे को इनफाइनाइटली स्ट्रेच हो सकती है. अब अगर डिस्टेंस सेम ना होता, व्हाट विल हैपन देन? देन दे विल इंटरसेक्ट. ऑब्वियसली डिस्टेंस धीरे धीरे कम होता जाएगा. फॉर एग्जाम्पल, अब ये एक लाइन ऐसे जा रही है एंड दिस लाइन इज मूविंग ऑन लाइक दिस. ठीक है, तो अब इनके बीच का जो डिस्टेंस है यहाँ ज़्यादा था, यहाँ कम हो रहा है, कम हो रहा है, एंड इवेंचुअली इफ आई स्ट्रेच देम आफ्टर अ पॉइंट ऑफ टाइम दे आर गोइंग टू इंटरसेक्ट. बट दिस इज नॉट अ केस विद अ पैरेलल लाइन. सो व्हेन अ ट्रांसवर्सल इंटरसेक्ट्स टू पैरेलल लाइंस, फोर डिस्टिंक्ट एंगल्स आर फॉर्म्ड अबव एंड बिलो. ठीक है, मतलब अबव एंड बिलो एट टू डिफरेंट पॉइंट्स फोर डिस्टिंक्ट एंगल्स आर फॉर्म्ड. जैसे कि अगर आप यहाँ देखोगे 1, 2, 3, 4, चार एंगल्स ऊपर फॉर्म हो रहे हैं एंड चार एंगल्स नीचे फॉर्म हो रहे हैं, सो टोटल ऑफ एट एंगल्स आर बीइंग फॉर्म्ड. राइट, एंड दिस इज व्हेन, जब L1 इज पैरेलल, ये पैरेलल का साइन होता है, L1 इज पैरेलल टू L2. राइट, सो डिस्टेंस सेम है और फिर एक ट्रांसवर्सल कट हो रही है. नाउ वी विल सी दैट व्हाट इज द रिलेशनशिप बिटवीन दीज एट एंगल्स और इनके डिफरेंट नाम क्या है. Okay, I hope this much is clear to you. And if you have any doubt, you can ask me in the comment section and we'll come live very soon on the channel. Okay. First one is vertically opposite angles. Right? तो ये थी हमारी दो पैरेलल लाइंस और एक M इज द ट्रांसवर्सल. अब यहाँ पे देखते हैं कितने वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स फॉर्म हो रहे हैं. तो वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स क्या होता है? जो इक्वल टू ईच अदर होते हैं, लाइक दिस. AOB, अभी मैंने आपको बताया, इज इक्वल टू एंगल DOC. सो इन दिस केस ये लाइन थी और यहाँ पे एक ट्रांसवर्सल इंटरसेक्ट हो रहा था, तो यहाँ पे चार एंगल्स बन रहे हैं, सिमिलरली फोर आर डाउन. सो इन दिस केस यू विल से दैट एंगल 1 विल बी इक्वल टू एंगल 3. क्यों? क्योंकि ये वर्टिकली ऑपोजिट है. सिमिलरली एंगल 2 विल बी इक्वल टू एंगल 4 बिकॉज दीज आर ऑल्सो वर्टिकली ऑपोजिट. ठीक है, तो अगर मेरे को एंगल 1 की वैल्यू गिवन है, फॉर एग्जांपल 70 डिग्री, तो मैं ऑटोमेटिकली बोल दूंगी कि एंगल 3 की वैल्यू भी 70 डिग्री होगी. क्यों? बिकॉज दीज आर वर्टिकली ऑपोजिट एंगल, सो दे आर सपोज टू बी सेम. सिमिलरली नीचे एंगल 5 विल बी इक्वल टू एंगल 7 एंड एंगल 6 विल बी इक्वल टू एंगल 8. वाई? बिकॉज दीज आर वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स. सेकेंड है ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स.
अब इंटीरियर है मतलब दोनों ट्रांसवर्स जो दोनों लाइंस हैं उनके इंटीरियर में लाई करेगा, एक्सटीरियर में नहीं। ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो इन दिस डायग्राम ऑन द लेफ्ट हैंड साइड ये दो लाइंस हैं, एंड लेट्स से हेयर टी इज द ट्रांसवर्सल, राइट। सो ये जो ब्लैक में एंगल है, लेट्स से दिस इज योर एंगल थ्री, राइट। एंगल थ्री इज इक्वल टू एंगल फाइव एंड हेयर एंगल फोर इज इक्वल टू एंगल सिक्स। सिमिलरली यहाँ पे ये जो एंगल थ्री है ये एंगल फाइव की इक्वल होगा, एक तो इंटीरियर में है और ऑल्टरनेट है, ठीक है, अलग अलग है। सिमिलरली एंगल फोर है और एंगल सिक्स है, सो इन दिस केस व्हाट विल हैपन, दे विल बी इक्वल टू ईच अदर, ठीक है। एंगल थ्री विल बी इक्वल टू एंगल फाइव एंड एंगल फोर विल बी इक्वल टू एंगल सिक्स। तो कितने पेयर्स बन रहे हैं, टू पेयर्स ऑफ ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स आर फॉर्म्ड एंड दे आर इक्वल टू ईच अदर। अब अगर मेरे पास यहाँ पे एंगल थ्री की वैल्यू गिवन है 120 डिग्री, सो आई विल ऑटोमेटिकली नो कि जो एंगल फाइव है उसकी वैल्यू भी 120 डिग्री होगी। क्यों? बिकॉज दे आर ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, राइट, क्लियर। ओके, नेक्स्ट वी हैव ऑल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल्स। सो वॉट इज द केस विद ऑल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल्स, बस इतना सा डिफरेंस है कि ये जो दो एंगल्स हैं दे विल बी आउटसाइड बोथ द लाइन्स लाइक दिस, ठीक है। सो इसमें क्या है, दिस इज योर एंगल वन, ठीक है, ये एंगल वन है एंड ये जो इधर लाइट ब्लू है दिस इज योर एंगल सेवन, है ना। सिमिलरली एंगल वन के साथ क्या था, दिस इज एंगल टू एंड इसके साथ है एंगल एट। सो यू नो दैट एंगल वन विल बी इक्वल टू एंगल सेवन एंड एंगल टू विल बी इक्वल टू एंगल एट। एंड आप रीजन क्या दो ये एग्जाम में कि क्यों मैंने इनको इक्वल किया है, बिकॉज दे आर ऑल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल्स। सो प्लीज नोट इट डाउन, बिकॉज वेन यू विल सॉल्व द क्वेश्चन यू विल नीड दीज रूल्स, ओके, राइट। नेक्स्ट वी हैव कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स। तो कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या है, दोज लाई एट द सेम पोजिशन, ठीक है, सेम पोजिशन मतलब एंड ऑन द सेम साइड ऑफ द ट्रांसवर्सल। तो यहाँ पे एंगल वन के एग्जैक्टली नीचे सेम पोजिशन पे क्या आ रहा है, एंगल फाइव, राइट। एंगल फोर के कॉरेस्पॉन्डिंग क्या है, ये जो ऊपर वाली लाइन है, ठीक है, इसके नीचे लेफ्ट हैंड साइड का एंगल है। सिमिलरली नीचे वाली साइड के बाहर की साइड का लेफ्ट हैंड साइड वाला एंगल कौन सा है, एंगल एट, मीन्स दे आर एट द सेम पोजिशन। सिमिलरली एंगल टू एक्सटीरियर में यहाँ पर है, ठीक है, एंड यहाँ पे है एंगल सिक्स, सो दे आर कॉरेस्पॉन्डिंग। तो कितने पेयर्स बन रहे हैं, वन टू थ्री फोर, फोर पेयर्स ऑफ कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स आर फॉर्म्ड, ओके। तो अब अगर मैं लिखती हूँ दैट एंगल टू इज इक्वल टू 45 डिग्री, ठीक है, तो एंगल सिक्स कितना होगा, आई नो इफ एंगल टू इज 45, तो इसका जो एकदम कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल है वो एंगल सिक्स है, तो इसकी वैल्यू भी 45 डिग्री होगी, ठीक है। अब अगर मेरे पास एंगल सिक्स 45 है और मैं आपसे पूछूं एंगल एट कितना होगा, सो यू विल से दैट एंगल सिक्स इज इक्वल टू एंगल एट, वाई, बिकॉज दीज आर वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स। सो लाइक दिस वी आर गोइंग टू फाइंड आउट द रिलेशंस बिटवीन दीज एट एंगल्स, ओके। ओके, इंटीरियर एंड एक्सटीरियर एंगल्स ऑन द सेम साइड ऑफ ट्रांसवर्सल आर सप्लीमेंट्री, ओके। हमने इंटीरियर ऑल्टरनेट एंगल्स की बात कर ली, हमने एक्सटीरियर ऑल्टरनेट एंगल्स की बात कर दी, व्हाट अबाउट द एंगल्स दैट आर ऑन द सेम साइड, जैसे कि एंगल थ्री और एंगल सिक्स, एंगल फोर और एंगल फाइव, ठीक है, दीज आर एंगल्स ऑन द सेम साइड ऑफ द ट्रांसवर्सल इंटीरियर एंगल्स। सो एंगल थ्री प्लस एंगल सिक्स विल बी इक्वल टू 180 डिग्री, मतलब क्या है, दीज आर सप्लीमेंट्री एंगल्स, ओके, दीज आर नॉट इक्वल बट ये होंगे सप्लीमेंट्री एंगल्स। सिमिलरली एंगल फाइव प्लस एंगल फोर विल ऑल्सो बी इक्वल टू 180 डिग्री, वाई, बिकॉज दीज आर ऑल्सो सप्लीमेंट्री एंगल्स, ठीक है। And angle 4 and angle 8 equal hai and angle 1 and angle 5 are equal because they are corresponding angles. So you got it? These are two pairs. Acha, on the other side, I have angle 1 and angle 8. So inka bhi jo sum hoga, inka bhi jo sum hai, it will also be equal to 180 degree. ठीक है, सेम साइड ऑफ द ट्रांसवर्सल बट एक्सटीरियर। अब यहाँ पे क्या है, एंगल टू एंड एंगल सेवन, सो एंगल टू प्लस एंगल सेवन विल ऑल्सो बी इक्वल टू 180 डिग्री, दैट मीन्स दे आर ऑल्सो सप्लीमेंट्री एंगल्स। तो टू पेयर्स ऑफ इंटीरियर एंगल्स ऑन द सेम साइड ऑफ द ट्रांसवर्सल एंड टू पेयर्स ऑफ एक्सटीरियर एंगल्स ऑन द सेम साइड ऑफ द ट्रांसवर्सल विच आर सप्लीमेंट्री टू ईच अदर, ठीक है। थोड़ा सा कन्फ्यूजिंग लग सकता है इफ़ यू आर डूइंग द चैप्टर फॉर द फर्स्ट टाइम, बट राइट नाउ वी विल सॉल्व अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस, जिससे क्या होगा आपके कॉन्सेप्ट जो हैं वो इजीली क्लियर हो जाएंगे, ओके। फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स, एक्स एंड वाई दोनों करना है,
ठीक है. ओके, सो दीज आर टू इंटरसेक्टिंग लाइन्स यू कैन सी. ठीक है, दोनों इंटरसेक्ट हो रहे हैं. तो दिस इज 44. एंगल y विल ऑल्सो बी इक्वल टू 44. सो एंगल y इज इक्वल टू 44 डिग्री. y, यू ऑलवेज हैव टू मैंशन द रीजन, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स. ठीक है, ऑन द अदर हैंड अब मुझे x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है. ठीक है, अब अगर ये मेरी एक लाइन थी, ठीक है, लाइक दिस, एंड दिस इज योर 44 डिग्री, राइट. तो ये वाला जो एंगल है, दैट इज योर एंगल x, इज लाइंग ऑन दिस सेम स्ट्रेट लाइन. ये जो स्ट्रेट लाइन थी इसी पे लाई कर रहा है. ठीक है, सो आई नो दैट 44 प्लस एक्स विल बी इक्वल टू 180 डिग्री, क्योंकि जो स्ट्रेट लाइन है उसका मेजर 180 डिग्री होता है. दैट मीन्स दिस इज फॉर्मिंग अ लीनियर पेयर. सो ऑलवेज राइट द रीजन दैट इज द लीनियर पेयर, राइट. तो इसमें x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 180 माइनस 44. ठीक है, यहाँ पे ऐड हो रहा है तो उधर जाके माइनस हो जाएगा, एंड योर आंसर विल बी इक्वल टू 136 डिग्री. तो x की वैल्यू कितनी है, 136, बिकॉज 136 प्लस 44 विल बी इक्वल टू 180 डिग्री. टोटल 180 डिग्री आ गया, एंड दिस वॉज 44, तो एंगल y भी 44 है. वाई, बिकॉज दीज आर वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स. सो लाइक दिस यू हैव टू फाइंड आउट द वैल्यूज ऑफ अननोन एंगल्स यूजिंग द प्रॉपर्टीज दैट वी हैव लर्नड अबाउट रिलेटेड एंगल्स एज वेल एज ट्रांसवर्सल एंड द लीनियर पेयर. ओके, फाइंड एंगल बी एंड एंगल सी. तो ये आपको गिवन है 95 डिग्री, दिस इज 84 डिग्री, राइट. ओके, सो इसके वी कैन ट्राई आउट डिफरेंट वेज, जैसे कि ओके दिस इज योर 84 डिग्री, राइट. सो अगर ये मेरे दीज आर योर टू पैरेलल लाइंस, ठीक है, L1 एंड L2, एंड लेट्स से दैट दिस इज द ट्रांसवर्सल. ये मेरा पहला ट्रांसवर्सल है, राइट. सो इस केस में क्या हो रहा है, जो 84 डिग्री है, तो ये वाला जो एंगल है, इट विल बी ऑल्सो बी इक्वल टू 84 डिग्री. वॉट इज द रीजन, ठीक है, लेट्स नेम इट एंगल x और एनी थिंग. एंगल x इज 84 डिग्री, वाई, बिकॉज दीज आर कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स. ठीक है, क्यों, क्योंकि ये कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स है. तो मैंने आपको बताया था कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स का मेजर इक्वल होता है. नाउ दिस इज अ स्ट्रेट लाइन, एंगल c प्लस 84 डिग्री शुड बी इक्वल टू 180 डिग्री, राइट. तो एंगल सी की वैल्यू कितनी होगी, 180 माइनस 84. ठीक है, यहाँ ऐड हो रहा है तो उधर जाके माइनस हो जाएगा. सो योर आंसर शुड बी इक्वल टू 96 डिग्री. तो ये कितना है, ये हो गया 96 डिग्री. ठीक है, सिमिलरली दीज आर टू पैरेलल लाइंस एंड दिस इज योर सेकेंड ट्रांसवर्सल T2. ठीक है, सो इफ दिस इज 95, यू कैन से दैट दिस इज ऑल्सो 95. और anyway, इसमें भी हम सेम अप्लाई कर सकते हैं कि ये 95 होगा बिकॉज दीज आर कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स, एंड देन अगेन ये 180 डिग्री है. सो बी प्लस 95 डिग्री शुड बी इक्वल टू 180 डिग्री. तो बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी गाइज, इट्स 180 माइनस 95 विच शुड बी इक्वल टू 85 डिग्री. ठीक है, तो बी की वैल्यू कितनी होगी, इट विल बी इक्वल टू 85 डिग्री. सो सी की वैल्यू है 96 और बी की वैल्यू है 85. अब बाकी मेथड्स भी ट्राई कर सकते हो, जैसे ये जो होगा, ये वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स हैं, तो ये 95 आ गया. ठीक है, एंड हमने पढ़ा था दैट द एंगल्स ऑन द सेम साइड ऑफ द ट्रांसवर्सल जो होते हैं, वॉट आर दे आर सप्लीमेंट्री. तो बी प्लस 95 शुड बी इक्वल टू 180, एंड देन यू विल गेट द सेम थिंग दैट 180 माइनस 95 इज 85, राइट. तो मैंने यहाँ पे कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स की थ्योरी और लीनियर पेयर की थ्योरी यूज की है. आप किसी और मेथड से भी सॉल्व कर सकते हो, द थिंग इज आपका फाइनल आंसर जो है वो सही होना चाहिए. क्लियर टू एवरीवन? ओके, फाइंड एंगल ए एंड बी. सो इसमें क्या, व्हाट विल बी द केस, जस्ट थिंक अबाउट इट. ओके, सो दिस पी इज द ट्रांसवर्सल और ये एक स्ट्रेट लाइन है. जब भी स्ट्रेट लाइन होती है और इस तरह से मेरे पास एक कॉमन आर्म है, तो मेरे को पता है कि ये जो दोनों एंगल्स हैं, दे विल फॉर्म अ लीनियर पेयर. सो 140 डिग्री प्लस ए शुड बी इक्वल टू 180 डिग्री. व्हाई? बिकॉज दे आर फॉर्मिंग अ लीनियर पेयर, राइट. अब ए की वैल्यू कितनी होगी, 180 माइनस 140 विच इज इक्वल टू 40 डिग्री. तो ए की जगह हमने लिख दिया 40 डिग्री. नाउ आई नो दैट एंगल ए विल बी इक्वल टू एंगल बी. क्यों? क्योंकि ये दोनों, अगर इफ एल इज पैरेलल टू एम एंड दिस इज द ट्रांसवर्सल, एंगल ए विल बी इक्वल टू एंगल बी. व्हाई? बिकॉज दीज आर ऑल्टरनेट
इंटीरियर एंगल्स. एंड हमने पढ़ा था दैट ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स आर इक्वल टू ईच अदर, देयरफॉर एंगल बी की वैल्यू भी कितनी होगी, इट विल बी इक्वल टू 40 डिग्री ओनली. ठीक है, तो ए एंड बी आर इक्वल टू ईच अदर, दैट इज इक्वल टू 40 डिग्री. क्लियर टू एवरीवन? राइट, सो डू प्रैक्टिस ऑल योर एनसीईआरटी क्वेश्चंस आल्सो, राइट, एंड देन यू विल बी गुड टू गो. सारे कॉन्सेप्ट्स अच्छे से क्लियर हो जाएंगे. ओके, स्टेट द प्रॉपर्टी दैट इज यूज्ड इफ ए इज पैरेलल टू बी. ठीक है, देन एंगल 1 मस्ट बी इक्वल टू एंगल 5. अब देखो, हमने पढ़ा था कि अगर दो पैरेलल लाइंस है ना बेटा, ठीक है, और इसमें एक ट्रांसवर्सल है, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल होगा. ठीक है, बट अगर मुझे ऑलरेडी गिवन है ना दैट एंगल 1 इज इक्वल टू एंगल 5, इन दैट केस द लाइन्स विल बी पैरेलल. ठीक है, तो अगर आप ये प्रूव कर पाए ना दैट कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स आर इक्वल टू ईच अदर, देन यू हैव डेफिनेटली यू हैव प्रूव दैट द टू लाइन्स आर ऑल्सो पैरेलल टू ईच अदर. तो एंगल 1 इज इक्वल टू एंगल 5, वाई? बिकॉज दीज आर कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स. एंड इफ इट्स गिवन कि एंगल 1 और 5 इक्वल है, देन ऑटोमेटिकली ए इज पैरेलल टू बी. ओके, इफ एंगल 4, दिस वन इज इक्वल टू एंगल 6, देन ए इज पैरेलल टू बी. इज इट ट्रू? अगर ये दोनों एंगल्स को मैंने इक्वल प्रूव कर दिया तो ए पैरेलल टू बी हो जाएगा, क्योंकि सिर्फ पैरेलल लाइंस जो होती है ना उसमें ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स जो है इक्वल होते हैं. सो दीज आर ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स एंड दे शुड बी इक्वल टू ईच अदर. सो दिस इज ट्रू. इफ एंगल 4 + 5 इज इक्वल टू 180 डिग्री, देन ए इज पैरेलल टू बी. ठीक है, ये कौन से एंगल्स हो गए? ये एंगल 5 था, तो इधर ये एंगल 4 है. ठीक है, दीज आर इंटीरियर एंगल्स ऑन सेम साइड ऑफ ट्रांसवर्सल. ऑन सेम, बोलते बोलते लिखना नहीं चाहिए. ओके, ऑन सेम साइड ऑफ ट्रांसवर्सल, राइट? सो जो इंटीरियर या एक्सटीरियर एंगल्स होते हैं ऑन द सेम साइड ऑफ द ट्रांसवर्सल, वो क्या होते हैं? दे फॉर्म अ सप्लीमेंट्री पेयर. तो एंगल 4 प्लस एंगल 5 इज इक्वल टू 180 डिग्री, हेंस आई विल से दैट ए इज पैरेलल टू बी. तो कौन कौन सी प्रॉपर्टी यूज हुई है? फर्स्ट वाले में कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स, सेकेंड में ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, एंड थर्ड वाले में इंटीरियर एंगल्स ऑन द सेम साइड ऑफ द ट्रांसवर्सल आर इक्वल टू 180 डिग्री. क्लियर? ओके, फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स इन ईच ऑफ द फॉलोइंग फिगर्स इफ एल इज पैरेलल टू एम. सो दिस इज योर एल, दिस इज एम, दे आर पैरेलल टू ईच अदर, राइट? एंड ऑल्सो ए एंड बी इज पैरेलल टू ईच अदर. तो मुझे एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है. ओके, कूल, राइट? सो इफ दिस इज 110, आप इधर से भी कर सकते हो, एनी थिंग वुड वर्क हियर. एनी वे, एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है एंड एल इज पैरेलल टू एम. तो ये जो ए है ये मेरा क्या होगा? दिस विल बी द ट्रांसवर्सल. ठीक है, ये दो पैरेलल लाइंस है और ये ट्रांसवर्सल है, तो ये वाला एंगल और जो ये वाला एंगल है ये क्या होंगे? विल दे बी कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स, राइट? क्यों? अगर ये 110 है तो एक्स की वैल्यू भी 110 होगी. क्यों? बिकॉज दीज आर कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स. ठीक है, अनदर वे टू चेक इट इज कि जिस तरह से ये 110 है तो ये लीनियर पेयर फॉर्म करेगा इस एंगल के साथ. ठीक है, सो लेट अस नेम एंगल वाई. एंगल वाई की वैल्यू कितनी होगी? 180 माइनस 110 विच इज इक्वल टू 70 डिग्री, राइट? सो नाउ दीज एंगल एक्स प्लस एंगल वाई शुड बी इक्वल टू 180 डिग्री. क्यों? बिकॉज दीज आर यू नो इंटीरियर एंगल्स ऑन द सेम साइड ऑफ द ट्रांसवर्सल. ठीक है, तो अगर y की वैल्यू 70 है तो ऑटोमेटिकली x की वैल्यू कितनी होगी? 180 माइनस 70 विच इज 110 डिग्री. तो दोनों तरह से चेक कर सकते हैं, अदरवाइज यू कैन सिंपली अप्लाई द कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स वाला रूल. ओके ओके, डिसाइड वेदर l इज पैरेलल टू m. ठीक है, अब मुझे देखना है कि l पैरेलल टू m है या नहीं है. ठीक है, सो दो लाइन्स है एल एंड एम, एंड लेट से एन इज द ट्रांसवर्सल. ये मेरा ट्रांसवर्सल है, राइट? सो अब मैं किस तरह से प्रूव कर सकती हूँ? अगर ये 75 है, लेट से एंगल एक्स इज ऑल्सो इक्वल टू 75. अब ये क्या बन गए? दीज आर टू एंगल्स ऑन द सेम साइड ऑफ द ट्रांसवर्सल. ये मेरी ट्रांसवर्सल थी और इनके सेम साइड पे एंगल्स है, तो दीज शुड बी सप्लीमेंट्री. 75 डिग्री प्लस 75 डिग्री शुड बी इक्वल टू 180 डिग्री. इज दिस ट्रू? लेट्स चेक इट आउट. ये हो जाएगा 150 डिग्री. 75 प्लस 75 इज 150 विच इज ऑब्वियसली नॉट इक्वल टू 180 डिग्री. सो मैं क्या बोल रही हूँ? इफ एंगल्स ऑन द सेम साइड ऑफ ट्रांसवर्सल्स आर नॉट सप्लीमेंट्री देन
एल इज नॉट पैरलर टू एम. ठीक है, तो मैंने क्या बताया था कि अगर वो पैरलर है देन दे विल बी सप्लीमेंट्री, अगर वो सप्लीमेंट्री है तो ही वो पैरलर होंगे. वर्क्स बोथ वेज. ओके, क्लियर? ओके, राइट. सो दैट्स ऑल, दिस इज हाउ यू कैन सॉल्व इट. ओके, कोई और मेथड भी आप लोग अप्लाई कर सकते हो, ठीक है, नो प्रॉब्लम. जैसे एक, जैसे अगर ये एम है, ठीक है, दिस इज योर एम ऑन अ स्ट्रेट लाइन, तो अगर ये 75 डिग्री है तो ये जो पूरा एंगल है ये 180 डिग्री होना चाहिए. सो 75 प्लस 105 इज इक्वल टू 180 डिग्री. अब अगर ये मेरी ट्रांसवर्सल थी सो ये 75 और 105 जो है ये दोनों तो कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स हो गए, एंड कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स आर सपोज टू बी इक्वल, बट दीज आर नॉट इक्वल टू ईच अदर. तो मैं इससे भी बोल सकती हूँ एज द कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स आर नॉट इक्वल, बोथ द लाइन्स आर नॉट पैरेलल टू ईच अदर. सो लाइक दिस यू कैन अप्लाई अ लॉट ऑफ एग्जाम्पल्स, ठीक है, एंड यूज अ लॉट ऑफ एग्जाम्पल्स and try to solve the questions. But what is the basic thing? That your concepts should be very clear to you. Okay, tab aap kisi bhi type ka question solve kar paoge. So almost that's all for today. A little bit information for you, which is very beneficial. This is about the Unacademy subscription features. ठीक है, बहुत सारे फीचर्स हैं, बहुत कम कॉस्ट है. लाइक लर्न लाइव फ्रॉम द कम्फर्ट ऑफ योर होम, घर बैठे बैठे आराम से पढ़ सकते हो. अनलिमिटेड एक्सेस टू ऑल द कोर्सेज, तो आप किसी भी टाइम जो वीडियोज़ हैं उन्हें वॉच कर सकते हो एंड आप प्रिपेयर कर सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो. टॉप एजुकेटर्स आर टीचिंग यू, रेगुलर टाइप डाउट सॉल्विंग सेशंस होंगे, रेगुलर लाइव टेस्ट होंगे, प्रैक्टिस टेस्ट होंगे, नोट्स दिए जाएंगे हर चैप्टर के, हर सब्जेक्ट की PDF की फॉर्म में. ठीक है, यू विल गेट गाइडेंस, मेंटरशिप एज टू हाउ यू कैन परफॉर्म बेटर इन योर एग्जामिनेशन and how you can learn better. This is about the Unacademy subscription prices, right? So different packages hain, 3 months, 6 months, 12 months, 15 months, 18 months, aap koi bhi le sakte ho. And the best part is ki aap per month bhi pay kar sakte ho, zaruri nahi hai ikatthe pay karna hai. 12 ya usse zyada months ka le rahe ho, so you can pay per month. For example, your 15 month subscription is rupees 18,000, theek hai? To per month aapko sirf rupees 1200 pay karna hai, theek hai? In which all your subjects are included. Also for 10% off, flat 10% off discount, don't forget to use the code SPGSS10. ये कोड यूज़ करते ही आपको उसी टाइम ऑफ मिल जाएगा आपकी किसी भी सब्सक्रिप्शन पे. इट्स वेदर इट्स फॉर क्लासेस 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, doesn't matter. ओके, मूविंग फॉरवर्ड, आइकॉनिक में क्या है, प्लस के सारे फीचर्स के साथ साथ यू ऑल्सो गेट अ पर्सनल मेंटर एंड लाइव डाउट सोल्यूशन, राइट? पर्सनल मेंटर, वन टीचर, वन स्टूडेंट, ऑल द फोकस विल बी ऑन यू पीपल ओनली. यू विल गेट अ स्टडी प्लानर, टाइम टेबल, हाउ यू कैन यू नो स्कोर बेटर मार्क्स, हाउ यू कैन ग्रास्प थिंग्स, कैसे मेमोरी इंक्रीज कर सकते हो. सो बेसिकली आपका हाथ पकड़ के वी विल टेक यू टूवर्ड्स एसिंग योर एग्जामिनेशंस. इसके प्राइजेस थोड़े से ज़्यादा हैं, बट देन अगेन पर मंथ कॉस्ट इज वेरी लेस. डिफरेंट पैकेजेस, and you will also get 10% off if you use the code SPGSS10. For more information, visit the Unacademy Learning app visit kar lo, theek hai, free of cost hai, install the app and you can get all the information. So that's all for today, I hope you got it. If you have any doubts, you can ask me in the comment section. Don't forget to like, share and subscribe to our channels, and let's crack it with Unacademy. That's all, thank you so much.